إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أئذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ہر طرح کی تعریف اس اللہ رب العالمین کے لیے لائق اور زیبا ہے جو سارے جہان کا اکیلا خالق ہے, مالک ہے, حاکم ہے, رازق ہے, جس کے ہاتھ میں پوری دنیا کی بادشاہت ہے اور جو اپنے عرش پر ہوتے ہوئے پوری کائنات کا نظام چلا رہا ہے. بعدہو اس کے تمام نبیوں اور رسولوں پر درود و سلام نازل ہوں, خصوصاً آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر, جو آخری نبی, آخری رسول, آخری پیغمبر بنا کر اس دنیا کے لیے بھیجے گئے, جن کے بعد اب قیامت تک کوئی نبی آنے والا نہیں ہے. محترم حاضرین, اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر اور احسان ہے کہ اس نے ہم تمام کو ایمان کی دولت سے مالا مال کیا, اور اس کا احسان ہے کہ اس نے ہمیں عمل کی توفیق عنایت فرمائی. ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین ہمیں اپنے اعمال میں اخلاص پیدا کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. انسان جو بھی عمل کرتا ہے اس کے لیے اخلاص ضروری ہے. کوئی بھی انسان کتنا بھی اچھا, کتنا بھی بڑا, کتنا بھی عظیم کام کرے, لیکن اگر اس کے اندر اخلاص نہیں ہے تو وہ ثواب سے محروم ہو جاتا ہے. اعمال کی قبولیت کے لیے اور ثواب حاصل کرنے کے لیے بنیادی شرط ہے کہ انسان اپنی نیت میں اخلاص پیدا کرے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا, وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ وَنَفَاءَ وَيُقِيمُوا الصَّلَاةَ وَيُؤْتُوا الزَّكَاةَ وَذَلِكَ دین القیمہ. اور ان کو نہیں حکم دیا گیا ہے مگر اس بات کا کہ وہ اللہ کی عبادت کریں اسی کے لیے دین کو خالص کرتے ہوئے. حنفاء یکسوئی کے ساتھ, یعنی جو بھی ہم عمل کریں اس میں اخلاص ہونا چاہیے, اللہ کی رضا مقصود ہونی چاہیے اور یکسوئی کے ساتھ وہ عمل کیا جائے. وَيُقِيمُ الصَّلَاةَ وَيُؤْتُوا الزَّكَاةَ وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ, اور نماز قائم کیا جائے, زکوٰۃ ادا کیا جائے,
और यही मजबूत दीन है। तो आमाल की कबूलियत के लिए बुनियादी शर्त है कि इंसान की नीयत खालिस हो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी यही हुक्म दिया, आपने फरमाया इन्नमल आमालु बिन्नियात, इंसान के अमल का दारो मदार उसकी नीयत पर है। इंसान जो नीयत करेगा उसी हिसाब से उसको अजर मिलेगा। वलिकुल्लि इम्रिइन मा नवा, और इंसान को वही मिलता है जो उसकी नीयत होती है। तो आमाल की कबूलियत के लिए इखलास शर्त है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत का तذکرہ करते हुए फरमाया कि जो शख्स अल्लाह और उसके रसूल की खातिर हिजरत करता है तो उसको सवाब मिलेगा, लेकिन अगर कोई दुनिया हासिल करने के लिए हिजरत करता है तो उसको दुनिया मिलेगी, सवाब नहीं मिलेगा। आपने फरमाया कोई औरत से शादी करने के लिए किसी औरत की मोहब्बत में वो मुब्तला हो गया और वह औरत से शादी करने के लिए निकाह करने के लिए हिजरत करता है तो उसको औरत ही मिलेगी, सवाब नहीं मिलेगा। तो कितना भी अजीम अमल क्यों ना हो, ज़रूरी है कि हम अपनी नियतों में इखलास पैदा करें। इखलास का ज़िद रियाकारी है। जब इंसान अपने दिल में रियाकारी पैदा कर लेता है और सोचता है कि लोग उसके अमल को देखें, उसके अमल को तहसीन की निगाह से देखा जाए, लोग उसकी तारीफ करें, तो इसको रियाकारी कहते हैं। और रियाकारी जब इंसान के दिल में पैदा हो जाती है तो उसका अमल बर्बाद हो जाता है, वो सवाब से महरूम हो जाता है। बहुत सारे लोग आपको मिलेंगे जिनका अमल देखने में बहुत अच्छा लगेगा, लेकिन नीयत खालिस ना होने की वजह से उस अमल का सवाब नहीं मिलता। ऐसी बहुत सारी मिसालें किताब व सुन्नत में मौजूद हैं। बज़ाहिर अमल एक ही रहता है। अब हमारे सामने कितनी बड़ी तादाद है, आप लोग हम लोग सब जुमा की नमाज के लिए हाजिर हुए हैं, हम दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला इखलास पैदा फरमाए, लेकिन क्या सारे लोगों की नीयतें एक हैं? नहीं। यकीनन कुछ लोगों ने कल से ही तैयारी शुरू कर दी होगी कि कल जुमा है, पहले पहुंचना है, अव्वल वक्त में जाना है, पहली सफ में बैठना है, जुमा का सवाब हासिल करना है, बयान सुनना है, कुछ इल्म हासिल करना है। उनकी नीयत अलग है। और कुछ लोग ऐसे हैं, अगर जुमा भी नहीं पढ़ेंगे तो लोग क्या कहेंगे, लोगों के डर से लोग क्या कहेंगे, जुमा के लिए आ गया। अजीब अजीब नियतें हैं। इंसान की नियत कैसी है, सवाब उसे वैसे ही मिलेगा। तो बज़ाहिर हमारी निगाह में आप सब लोग जुमा के लिए आए हैं और आप सब लोग ये मौजूद हैं, लेकिन आपकी नियत क्या है, या आपको मालूम है, अल्लाह को मालूम है। तो अमल एक ही तरह होने से सवाब एक ही तरह नहीं मिलता है। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में आदम अलैहिस्सलाम के दो बेटों का तस्करा किया, काबिल का और हाबिल का, दोनों ने कुर्बानी पेश की। बज़ाहिर अमल दोनों का एक है, दोनों ने कुर्बानी पेश की, देखने वालों को भी ऐसे ही महसूस हुआ कि दोनों कुर्बानी पेश कर रहे हैं, लेकिन कुरान कहता है एक की कुर्बानी कबूल हुई दूसरे की नहीं हुई। क्यों, वजह क्या थी? नियत में फर्क था। हाबील की कुर्बानी कबूल हुई, उसकी नियत में इखलास था, और काबिल की कुर्बानी जो कबूल नहीं हुई उसकी नियत में इखलास नहीं था, रियाकारी थी। तो नियतों में इखलास का होना बहुत जरूरी है। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को अज़ीज़े मिस्र के बीवी ने अपने कमरे में, अपने महल में बुलाया और सारे दरवाजे बंद कर दिए। वगल्लकतिल अबवाब वकालत हैतलक, सारे दरवाजों को बंद कर दिया, कहा यूसुफ अब आ जाओ, बदकारी की तरफ बुलाया। यूसुफ अलैहिस्सलाम को मालूम है कि दरवाजे बंद हैं, लेकिन फिर भी यूसुफ अलैहिस्सलाम को अल्लाह पर भरोसा है। अल्लाह पर भरोसा करते हुए यूसुफ अलैहिस्सलाम दरवाजे की तरफ भागे। और अल्लाह का निजाम देखिए, जो अल्लाह पर भरोसा करता है अल्लाह ताला उसके लिए रास्ते निकालता है। वमन यत्तकिल्लाह यजअल लहू मखरजा, जो शख्स अल्लाह से डरता है अल्लाह ताला उसके लिए रास्ते निकालता है।
दरवाजे बंद होने के बावजूद भी यूसुफ अलैहिस्सलाम दरवाजे की तरफ दौड़े, जिस कदर दौड़ते गए दरवाजे खुलते गए, और जब सदर गेट पर पहुंचे दरवाजा खुला तो सामने अजीज मिस्र मौजूद था। यूसुफ अलैहिस्सलाम आगे दौड़ रहे हैं, अजीज मिस्र की बीवी पीछे दौड़ रही है। अमल दोनों का एक है, देखने वाले यही महसूस करेंगे दोनों एक ही सिमत दौड़ रहे हैं, लेकिन दोनों की नियतें मुख्तलिफ हैं। एक आदमी बुराई से बचने के लिए भाग रहा है और एक औरत बुराई करने के लिए भाग रही है। तो अमल का होना असल नहीं है, अमल में इखलास नीयत होना असल है। अगर कोई आदमी अपने अमल में अपनी नीयत में खुलूस नहीं पैदा करेगा उसका सवाब नहीं हासिल कर सकता है। अल्लाह तबारक व तआला ने कुर्बानी के तनाजुर में फरमाया, लन यनाल अल्लाह लुहूमुहा वला दिमाउहा वलाकिन यनालहु तक्वा मिनकुम। ये जो कुर्बानियां तुम करते हो, कुर्बानी का गोश्त और खून अल्लाह के पास नहीं जाता है, खून जमीन पर बह जाता है, गोश्त तुम खा लेते हो। अगर अल्लाह के पास कोई चीज पहुंचती है तो वो तुम्हारे दिलों का तकवा है। कुर्बानी करने के वक्त तुम्हारी नीयत क्या थी? मेरे भाइयों, नीयतों में इखलास बहुत जरूरी है। लेकिन आज हम देख रहे हैं कि इंसान रियाकार होता जा रहा है, हर चीज में दिखावा, हर चीज में शोहरत, हर चीज में वो नुमाया होना चाहता है, चाहे वो इबादत का मसला हो, चाहे वो दुआ का मसला हो, चाहे वो मुनाजात का मसला हो, चाहे उसके शादी ब्याह का मसला हो, हर चीज में इंसान अपनी एक अलग पहचान बनाना चाहता है, वो लोगों को दिखाना चाहता है। नतीजा क्या होता है? वो सवाब से महरूम हो जाता है। आज इबादत में किस कदर रिया व नमूद है आप महसूस कर सकते हैं। दिखावे के लिए नमाज पढ़ना, दिखावे के लिए रोजा रखना, दिखावे के लिए सखावत और फयाजी का इजहार करना, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत पहले इस बात को महसूस किया था। आपने अपनी उम्मत को मुतनब्बा फरमाया, कहा मन सल्ला युराई फकद अशरका, जिसने दिखाने के लिए नमाज पढ़ा उसने शिर्क किया। वन सामा युराई फकद अशरका, जिसने दिखावे के लिए रोजा रखा उसने शिर्क किया। मन तसद्दका युराई फकद अशरका, जिसने दिखावे के लिए सदका वो खैरात किया उसने भी शिर्क किया। आमाल को रियाकारी से पाक करो। आज बहुत सारे लोग अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक सहाबी के साथ जा रहे हैं, सहाबी रसूल कहते हैं कि मेरा हाथ नबी के हाथ में था। हम एक मकाम पर मस्जिद नबवी में पहुंचे तो देखा कि एक शख्स बहुत ज्यादा नमाज पढ़ रहा है, बहुत ज्यादा सजदे कर रहा है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरा हाथ छोड़ दिया और आपने मुझसे पूछा, बताओ क्या ये शख्स रियाकारी कर रहा है? सहाबी रसूल कहते हैं मैं खामोश हो गया, मैंने कोई जवाब नहीं दिया। मैंने कहा अल्लाह और उसके रसूल ही बेहतर जानते हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दोनों हाथ को एक साथ मिलाया और आप ऊपर ले जाते, नीचे लाते, और आप फरमाते कि अल्लाह को ये बात पसंद है कि हर चीज में एतदाल का पहलू अपनाया जाए। बहुत ज्यादा कोई चीज करना यह भी अल्लाह को पसंद नहीं है, मुकम्मल तौर पर छोड़ देना यह भी अल्लाह को पसंद नहीं है। बहुत ज्यादा लोगों को दिखाने के लिए कभी भी देखो तो मस्जिद में बैठे रहते हैं। अगर आपकी नीयत में इखलास है अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन अगर नीयत में इखलास नहीं है लोगों को दिखाने के लिए मस्जिदों में हुजरा बना लेना, मस्जिदों में बैठे रहना और मस्जिदों में ज्यादा वक्त गुजारना ताकि लोगों के ऊपर अपना इंप्रेशन जमाया जा सके, ये गलत है। हजरत उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ज़माने में कुछ नौजवान नमाज के बाद मस्जिद में बैठे हुए थे तो हजरत उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने उनसे कहा, जाओ रोजी रोटी तलाश करो, जाओ मेहनत मजदूरी करो। तो उन नौजवानों ने क्या कहा, नहनु मुतवक्किलून अलल्लाह, हम लोग अल्लाह पर भरोसा करने वाले हैं, इसलिए हम नमाज के बाद मस्जिद में ही बैठे रहते हैं, अल्लाह हमारी रोजी का इंतजाम करेगा। हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु ने अपना कोड़ा उठाया और कहा, निकलो यहां से, क्या तुम्हें अल्लाह तबारक व तआला की वो आयत, कुरान मजीद की वो आयत तुम्हें मालूम नहीं है? अल्लाह ने फरमा, फैदा कुजियत सलात फंतशिरु फिल अर्ض वब्तगू मिन फजलिल्लाह वज़कुरुल्लाह कसीरन लअल्लकुम तुफ्लिहून।
اللہ نے فرمایا کہ جب تم جمعہ سے فارغ ہو جاؤ تو مسجد سے نکل جاؤ، اللہ کی زمین میں پھیل جاؤ، روزی کو تلاش کرو، اللہ کا ذکر کرو تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ۔ اللہ تعالیٰ تو حکم دے رہا ہے کہ نماز کے بعد مسجد سے نکلو اور تم مسجد میں بیٹھے رہتے ہو۔ تم یہ سوچتے ہو کہ یہ اللہ پر توکل ہے، تم نے اللہ کی کتاب کا مفہوم نہیں سمجھا۔ میرے بھائیو، اللہ کو یہ بات پسند نہیں ہے کہ کسی بھی چیز میں انسان اعتدال سے آگے بڑھے، اور جب انسان اعتدال سے آگے بڑھتا ہے تو ممکن ہے اس کے اندر ریاکاری آ جائے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی میں گئے، دیکھا کہ ایک رسی دونوں کھمبوں کے درمیان بڑھی ہوئی ہے۔ آپ نے پوچھا یہ کیسی رسی ہے؟ لوگوں نے کہا یہ زینب کی رسی ہے۔ کہا کیوں؟ کہا زینب بہت زیادہ نماز پڑھتی ہیں، جب تھک جاتی ہیں تو رسی پر ٹیک لگا کے پڑھتی ہیں۔ اللہ کے رسول، رسی کھولو، کھولو رسی، اور زینب سے کہو کہ جب تک تمہاری طبیعت میں نشاط ہے نماز پڑھو، اور جب نیند کا غلبہ ہو جائے تو جا کے سو جاؤ، سونا بھی عبادت ہے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس صحابی کے تناظر میں یہ بات فرمائی۔ میرے بھائیو، انسان یہ چاہتا ہے کہ لوگوں کو دکھائے اپنی نمازیں، اپنے روزے، اپنے صدقات و اپنے خیرات۔ بہت سارے لوگوں کو میں نے دیکھا ہے، آپ نے بھی محسوس کیا ہوگا، بھئی حج عبادت ہے، حج عبادت ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم دیا ہے کہ اگر کسی کے پاس استطاعت ہے تو وہ حج کرے۔ اسلام کے پانچ بنیادی ارکان میں سے ایک رکن ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی حکم دیا ہے۔ لیکن اگر کوئی آدمی اس لیے حج کرتا ہے تاکہ لوگوں کو بتائے کہ میں حاجی ہوں، تو یہ ریاکاری نہیں تو کیا ہے؟ میں نے خود کسی کی سنی سنائی بات نہیں کرتا، میں نے خود اگر کسی کے نام کے آگے حاجی نہ لکھا جائے یا کسی کو حاجی صاحب نہ کہا جائے تو بہت سارے لوگ بھڑک اٹھتے ہیں، یہ کیا ہے، یہ کیا ہے؟ آپ سوچیں، اگر ہمارے اور آپ کے دل میں بھی یہ بات ہے کہ لوگ مجھے حاجی کہیں، میں حج کیا ہوں، لوگوں کو بتاؤں میں اتنے حج کیا ہوں، تو یہ ریاکاری ہے میرے بھائیو۔ ریاکاری سے بچو، ریاکاری بہت بڑا فتنہ ہے، انسان کے اعمال کو برباد کر دیتا ہے۔ دعاؤں میں بھی لوگ ریاکاری، لمبی لمبی دعائیں کرنا، دعا کی مجلس ہوتی ہے، لاکھوں لوگ اکٹھا کیے جاتے ہیں، کس لیے؟ دعا کرنے کے لیے۔ ارے بھائی، دعا کی ضرورتیں اپنی ہوتی ہیں، ہر انسان اپنی اپنی ضرورت کے مطابق دعا کرتا ہے۔ دعا کے لیے مجلس منعقد کرنا، دعا کا اعلان کرنا، دعا کا وقت متعین کرنا، اور اس کے بعد کسی کو بلا کر کے سارے لوگوں کو اکٹھا کرنا، یہ کون سا طریقہ ہے؟ دعا میں بھی ریاکاری۔ ہماری ضرورت الگ ہے، آپ کی ضرورت الگ ہے، ہم اللہ سے اپنی ضرورت مانگیں، آپ اپنی ضرورت مانگیں، یہ ہے دعا۔ بہت ساری دلیلیں اس سلسلے میں ہیں۔ بنی اسرائیل کا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تذکرہ کیا کہ تین لوگ جا رہے تھے، ایک غار میں پھنس گئے، تینوں موجود تھے، تینوں چاہتے تو ایک ساتھ دعا کر سکتے تھے، لیکن تینوں نے اپنی الگ الگ نیکیوں کا ذکر کیا، الگ الگ نیکیوں کا ذکر کیا، الگ الگ دعا کی۔ دعا کے لیے ضرورتیں مختلف ہوتی ہیں، ہم اپنی دعا کریں، آپ اپنی دعا کریں۔ ہاں، کبھی کبھار ایسا موقع ہوتا ہے، بیان کے آخر میں اجتماعی دعا کر دی جاتی ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے، لیکن دعا کے لیے مجلس منعقد کرنا، دعا کے لیے لوگوں کو اکٹھا کرنا، دعا کے لیے اعلان کرنا، دعائیہ مجلس منعقد کرنا، یہ سب ریاکاری کی طرف لے جاتے ہیں، اس سے ہم کو بچنے کی ضرورت ہے۔ انسان قربانی میں، شادی بیاہ میں کتنا دکھاوا، انسان کی حیثیت نہیں رہتی ہے، لیکن پھر بھی بڑے سے بڑا شادی محل بک کرتا ہے، فضول خرچی بھی کرتا ہے، ریاکاری بھی کرتا ہے، قرض دار بھی ہوتا ہے۔ فضول خرچی بھی کیا، ریاکاری بھی کیا، قرض دار بھی ہوا، اور شادی کے بعد بدنام بھی ہوا۔ کتنے لوگ ایسے ہیں، ایسی شادیوں میں جاتے ہیں، نہ کھانے کا صحیح طریقہ، نہ بیٹھنے کی جگہ، نہ کوئی ریسپیکٹ دینے والا۔ لوگ جا کر آنے کو، واپس آنے کے بعد کئی کو اتنا لوگوں کو بلا لیا جب اوقات نہیں تھی۔ یہ ساری چیزیں ریاکاری ہیں میرے بھائیوں، ریاکاریوں سے اپنے آپ کو بچاؤ۔ عبادات کے معاملے میں، معاملات میں، شادی بیاہ میں، اب تو باقاعدہ شادی بیاہ کے علاوہ آدمی کی میت میں بھی ریاکاریاں ہونے لگی ہیں۔ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو اکٹھا کرنا، کھلانا پلانا، حیثیت بتانا، یہ سب کیا ہے؟ اور انسان اپنے گھر پہ کسی کو بلاتا ہے تو وہاں بھی ریاکاری، کھانا کھلانے کے بعد فوراً پوچھتا ہے
खाना कैसा था? शायद आपको पसंद नहीं आया। अरे भाई अच्छा था तो वो खुद ही बताएगा, दुआ करेगा, आपको पूछने की क्या जरूरत है? यही बताना चाहते हैं ना कि आपके लिए मैंने बड़ी मेहनत की है। ये क्या है? कदम कदम पर शैतान इंसान को गुमराह करता है। शैतान की ये कोशिश होती है कि आदमी को इबादत न करने दे, इबादत में नेकी में आदमी को पीछे रखे। लेकिन जब इंसान शैतान के इस वसवसे को कुचल करके इबादत में आगे बढ़ता है, नेक काम करता है, तो शैतान पीछे नहीं हटता है, वो हिम्मत नहीं हारता है, दूसरा हरबा इस्तेमाल करता। क्या? अपने आप को अच्छा समझना, दूसरों को कमतर समझना। शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह का एक वाकया है। इनके वालिद एक बार तहज्जुद की नमाज पढ़ रहे थे, शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह ये भी उठ गए। इन्होंने अपने वालिद के साथ तहज्जुद की नमाज पढ़ी। तहज्जुद की नमाज के बाद जब फारिग हुए तो घर के लोगों को देखा कि सारे लोग सो रहे हैं, तो शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह ने कहा, देखो लोग कैसा सोए हुए हैं, ऐसा लग रहा है कि इनका अल्लाह ही नहीं है। शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह के वालिद ने डांटा, कहा तुम एक दिन नमाज पढ़ लिए तहज्जुद की तो सबको बुरा समझने लगे। आज ऐसा मिजाज हमारे अंदर है कि नहीं? हम अपनी नमाज पर, अपने रोज़ों पर, अपनी दाढ़ी पर, अपनी सखावत पर, अपनी फयाजी पर, हम अपने आप को कितना अच्छा समझते हैं, दूसरों को कितना कमतर समझते हैं। अरे भाई हम इबादत कर रहे हैं, सवाब हमको मिलेगा, इसलिए अपनी इबादत को, अपनी सखावत को, अपनी फयाजी को, अपने नेक अमल को मियार बना करके दूसरे लोगों के ऊपर तनकीद करना, कमतर समझना, ये रियाकारी की एक किस्म है। आदमी को इससे बचने की जरूरत है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रियाकारी को शिर्क कहा है। क़यामत के दिन अल्लाह तबारक व तआला अव्वलीन और आखरीन को जमा करेगा। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, एक मुनादी करने वाला ऐलान करेगा, कहेगा जिन लोगों ने दूसरों को दिखाने के लिए इबादत की थी वो उन लोगों से जाकर के अपना अजर हासिल कर लें। इसलिए कि अल्लाह ताला मुशरिक के अमल को कबूल नहीं करता, वो काम जिसमें इखलास ना हो अल्लाह कबूल नहीं करता। अब नमाज अगर दूसरों को दिखाने के लिए पढ़ते हैं, अमल दूसरों को दिखाने के लिए करते हैं, तो सवाब नहीं मिलेगा। एक हदीस में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको दज्जाल के फितने से भी ज्यादा खतरनाक कहा। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर के बाहर निकले, सहाबे किराम आपस में गुफ्तगू कर रहे थे। आपने पूछा कि तुम लोग किस चीज के बारे में गुफ्तगू कर रहे हो? कहा हम दज्जाल के फितने के बारे में गुफ्तगू कर रहे हैं। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या मैं तुमको एक ऐसी बात ना बताऊं जो दज्जाल के फितने से भी ज्यादा खतरनाक है? सहाबे किराम ने कहा, क्यों नहीं अल्लाह के रसूल, जरूर बताइए। तो आपने फरमाया, अश्शिर्कुल खफी, छुपा हुआ शिर्क, छोटा शिर्क, लोगों को मालूम नहीं पड़ता, ये दज्जाल के फितने से भी ज्यादा खतरनाक है। सहाबे किराम ने पूछा कि अल्लाह के रसूल ये शिर्क खफी क्या है? तो आपने फरमाया कि एक इंसान नमाज के लिए खड़े होता है, उसकी नीयत सही रहती है, नमाज के लिए खड़े होता है, लेकिन जब उसको महसूस होता है कि कोई उसको देख रहा है, लोग उसकी नमाज की कैफियत को देख रहे हैं, तो अपनी नमाज को मुजय्यन कर देता है, क़याम को, सजदे को, रुकू को। अब उसके दिल में यह एहसास हो गया कि लोग हमारी नमाज को देख रहे हैं, अब मुजय्यन कर दिया तो लोगों के लिए नमाज हो गई, वो नमाज अल्लाह के लिए नहीं है। यह शिर्क खफी है, ये दज्जाल के फितने से भी ज्यादा खतरनाक है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दज्जाल के फितने से ज्यादा खतरनाक क्यों कहा? दुनिया में तो सबसे बड़ा फितना दज्जाल का फितना है। आपने फरमाया जितने अंबिया आए, तमाम अंबिया ने अपनी उम्मत को दज्जाल के फितने से डराया, लेकिन वो दज्जाल का फितना जब शुरू होगा उस वक्त उस जमाने के लोगों के लिए वो सबसे बड़ा फितना होगा, लेकिन ये फितना तो अभी शुरू हो गया, ये रियाकारियां तो अभी शुरू हो गई। तो इसलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस रियाकारी को दज्जाल के फितने से भी ज्यादा खतरनाक करार दिया। रियाकारी ये मोमिन की शान के खिलाफ है, रियाकारी ये मुनाफिकीन की सिफत है। तीन तरह के इंसान दुनिया में पाए जाते हैं। एक वो जो साहिब ईमान है, जिनको हम मोमिन कहते हैं या मुसलमान कहते हैं। दूसरा जो काफिर हैं, मुशरिक हैं, जिन
जिन्होंने ईमान कबूल नहीं किया। तो मोमिन और काफिर, कुछ लोगों ने वो बीच का रास्ता अपनाया। ये बीच वाला रास्ता बड़ा खतरनाक होता है, कभी भी दो के दरमियान ये जो बीच का रास्ता होता है ये बहुत खतरनाक होता है। इंसानों में भी एक मोमिन है, एक काफिर है, ये बीच में कुछ लोग तैयार हुए। जिन लोगों ने अपने आप को मोमिन जाहिर किया लेकिन दिल में कुफ्र को छुपा कर रखा, शरीयत ने उनको मुनाफिक कहा है। ये नमाज पढ़ते थे लोगों को दिखाने के लिए, ये रोजा रखते थे लोगों को दिखाने के लिए, ये सदका खैरात करते थे लोगों को दिखाने के लिए, बल्कि उससे बढ़कर मैं ये कहूं ये नबी के पीछे नमाज पढ़ते थे, सहाबा की सफों में नमाज पढ़ते थे। लेकिन अल्लाह तबारक तआला ने फरमाया युराउन अन्नास, ये लोगों को दिखाने के लिए पढ़ते हैं। अल्लाह तबारक तआला ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वही के जरिए से आगाह किया कि आपके पीछे बहुत सारे लोग हैं जो मुनाफिक हैं, जिन्होंने बज़ाहिर कलमा पढ़ लिया है, वो नमाज में आपके साथ में रहते हैं, रोजों में आपके साथ में रहते हैं, सदका वो खैरात भी करते हैं, लेकिन उनके दिलों में कुफ्र छुपा हुआ है। वो लोगों को दिखाने के लिए करते हैं, युखादिउन अल्लाह, वो अल्लाह को धोखा देते हैं, अल्लाह के रसूल को धोखा देते हैं, हालांकि उन्हें मालूम नहीं है ये धोखा उनके लिए वबाल हो जाएगा। कल क़यामत के दिन अल्लाह तबारक व तआला उनके निफाक को लोगों के सामने जाहिर करेगा, और दुनिया में भी मुनाफिकीन के निफाक को जाहिर किया गया। ये निफाक, ये शिर्क से भी ज्यादा खतरनाक है, इसीलिए अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया इन्नल मुनाफिकीन फिद्दरकिल असफल मिनन नार, मुनाफिक लोग जहन्नम के सबसे निचले तबके में होंगे। तो ये रियाकारी इंसान को कहां तक पहुंचाता है? निफाक तक पहुंचाता है। और निफाक आपको मालूम है ईमान और कुफर के दरमियान जो रास्ता है वो निफाक का रास्ता है। इन लोगों ने भी, मुनाफिकीन ने बहुत बड़े बड़े काम किए लेकिन नियतों में इखलास नहीं था। इन लोगों ने सोचा कि हमें नमाज के लिए मस्जिद में जाना पड़ता, ये क्यों जाते थे? इसलिए कि नबी के जमाने में, सहाबा के जमाने में नमाज छोड़ने का तस्वूर ही नहीं था। अगर कोई नमाज नहीं पढ़ता है तो इसका मतलब वो मुसलमान नहीं है। ये अपने आप को मुसलमान जाहिर करने के लिए मस्जिद में आते थे, जरूरी था, वरना लोगों को मालूम हो जाता कि ये मोमिन नहीं है। आज जो लोग नमाज नहीं पढ़ते हैं वो समझ लें कि वो मुसलमान नहीं है, मुसलमान नहीं है। मुसलमान होने के लिए बुनियादी शर्त है सबसे पहले कलमे के बाद नमाज का एहतमाम करना, और क़यामत के दिन सबसे पहले नमाज के मुतालिक ही सवाल होगा। आपने फरमाया एक मोमिन बंदे और मुशरिक बंदे के दरमियान नमाज ही का फर्क है, सिर्फ जुमा पढ़ लेना काफी नहीं है। तो मुनाफिकीन ने सोचा कि हमें नमाज के लिए मस्जिद में जाना पड़ता है, सहाबा के बीच में रहना पड़ता है, और हमारा निफाक उनके ऊपर जाहिर हो जाता है। क्यों ना ऐसा करें, हम अपनी मस्जिद एक बना लें, हम एक अपनी अलग मस्जिद बना लें, हमारी जुबान में उसको मस्जिद कहते हैं। उन्होंने मस्जिद बनाई, तैयार हो गई मस्जिद। मकसद क्या था? यहां मुनाफिकीन लोग इकट्ठा होंगे, मुसलमानों के खिलाफ साजिश करेंगे, आपस के मशवरे करेंगे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए, कहा अल्लाह के रसूल आपकी मस्जिद में आने में हमें देर हो जाती है, दूर है, हमने एक मस्जिद बनाई है, हम चाहते हैं कि आप उसका इफ्तिताह कर दें, इनॉग्रेशन कर दें। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तैयार भी हो गए। आपको तो गैब की बातें नहीं मालूम थी ना, अल्लाह तबारक व तआला ने वही के जरिए से नबी को आगाह किया कि अय अल्लाह के रसूल इन्होंने जो मस्जिद बनाई है वो मस्जिद ज़रार है, वो नमाज पढ़ने के लिए नहीं है, वो अल्लाह की रजा के लिए नहीं है। उस मस्जिद के बनाने का मकसद ये है कि लोग वहां इकट्ठा हो करके मुसलमानों के खिलाफ साजिश करें, आप उसमें हरगिज़ नहीं नमाज पढ़ेंगे। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया गया, आपने उस मस्जिद को गिरवा दिया, उसको आग लगवा दी। मेरे भाइयों, बज़ाहिर कोई चीज अच्छी लगती है तो वो अच्छी हो ऐसा नहीं होता, चमकता जो नजर आता है सब सोना नहीं होता। नजा जाहिर परस्ती पर अगर कुछ अक्ल दानिश है, चमकता जो नजर आता है सब सोना नहीं होता।
मेरे भाइयों, इंसान कैसी कैसी रियाकारियां करता है, अपनी अहमियत बनाने के लिए, अपना इंप्रेशन जमाने के लिए दीन का इस्तेमाल करता है, नमाज का इस्तेमाल, रोजे का इस्तेमाल, हज का इस्तेमाल, मस्जिद का इस्तेमाल। आज भी अगर कोई अपनी रियाकारी के लिए, अपनी अहमियत बताने के लिए, अपनी हैसियत बताने के लिए मस्जिद बनाता है और रियाकारी करता है, तो आज भी वो सुन ले सवाब से महरूम रहेगा। मम बना लिल्लाह मस्जिदन, जो अल्लाह की रजा के लिए मस्जिद बनाता है उसको सवाब मिलता है। अपनी नियतों को पाक करो मेरे भाइयों, शैतान इंसान के दिलो दिमाग को रियाकारी की तरफ वरगलाता है और इंसान शैतान की बात को मान जाता है। और आपको मैं एक बात और बता दूं, रियाकारी आमतौर पर ये दीनदार लोगों में आती है, इसलिए कि नेकियां तो इन्हीं के पास हैं। दीनदार लोगों को ही रियाकारी में मुब्तला किया जाता है। कोई नमाज, कोई रोजा, कोई जकात, कोई सदका, कोई खैरात, कोई दीन का काम। और इसका बचने का सबसे बेहतर तरीका यह है कि जब भी हमारे दिलों में अपनी बड़ाई का एहसास हो, अल्लाह की पनाह मांगा करें, अल्लाह की पनाह मांगा करें, अल्लाह से तौबा किया करें। इसलिए कि शैतान इंसान को वरगला करके और रियाकारी में मुब्तला करके वो चाहता है कि इंसान को उसके सवाब से महरूम कर दिया जाए। मेरे भाइयों, वो हदीस आपने बारहा सुनी है कि क़यामत के दिन अल्लाह ताला सबसे पहले तीन लोगों के दरमियान फैसला करेगा। बारहा आपने सुनी है, ये तीनों मुअज़्ज़ज़ लोग होंगे। सबसे पहले शहीद को अल्लाह ताला बुलाएगा और कहेगा, अपनी नेमत याद दिलाएगा। अपनी नेमत याद दिलाने के बाद जब उसको मालूम होगा, हाँ अल्लाह ताला तूने ये नेमत मुझे दी थी, तो अल्लाह ताला कहेगा, तूने क्या किया? तो कहेगा, अल्लाह तेरे रास्ते में मैंने जिहाद किया, कुफार व मुशरिकीन से लड़ा, यहाँ तक कि शहीद हो गया। अल्लाह ताला कहेगा, तूने ये जो काम किया है ये सही है, जो काम किया है काम तो सही है लेकिन तेरी नीयत सही नहीं थी। तूने इसलिए जिहाद किया था ताकि लोग तुझे मुजाहिद कहें, ताकि लोग तुझे शहीद कहें। तुझे कहाँ गया, तुझे कहाँ गया? हदीस के अल्फाज हैं, उसको मुंह के बल घसीटते हुए जहन्नम में डाल दिया जाए। एक शख्स जो अपनी जान कुर्बान कर दिया, नियत खालिस ना होने की वजह से कहाँ गया? जहन्नम में गया। दूसरा शख्स आलिम कारी, जिसको अल्लाह ताला ने इल्म दिया है, कुरान का इल्म दिया है, हदीस का इल्म दिया है, अल्लाह ताला उसको बुलाएगा और अपनी नेमत याद दिलाएगा। वो याद करेगा, कहेगा, हाँ अल्लाह तेरी नेमत मुझे याद आई। अल्लाह ताला कहता है, तूने इस नेमत के बदले में क्या किया? वो कहेगा, अल्लाह मैंने बड़ी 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 अच्छी कुरान पढ़ी, बहुत लोगों को कुरान पढ़ पढ़ के सुनाता था, तेरे दीन का काम किया, लोगों को बताया, समझाया, दावत तबलीग किया। तो अल्लाह ताला कहेगा, काम तो तूने सही किया था लेकिन तेरी नीयत सही नहीं थी। तेरा इरादा ये था कि लोग तेरी आवाज़ की तारीफ करें। क्या किरत है भाई! और आज हमारे दीवाने लोग किरत आवाज़ पर मर रहे। अरे आवाज़ अल्लाह की ही तरफ से है भाई, किसी की आवाज़ सुरीली है, किसी की मोटी है। किताबो सुन्नत की जो भी बात करने वाला है वो हमारा है, अल्लाह के वास्ते ये तफरीक ना करो। कोई किसी की आवाज़ पर फिदा है, कोई किसी के अंदाज पर फिदा है, ये क्या है, ये क्या है? यही हमारी बद अखलाकी और यही हमारी बददिमागी, जिसका नतीजा क्या हुआ? आज हमारे मुसल्ले ऐसे लोगों के हवाले हो गए जिनका तकवा से दूर दूर तक कोई ताल्लुक नहीं है। अपनी आवाज के बल पर मुसल्ला हासिल कर लेते हैं, अपनी आवाज के बल पर मिंबर हासिल कर लेते हैं। मेरे भाइयों, अल्लाह ने हमें अक्ल दी है, सलाहियत से ज्यादा सालहियत की तरफ हमें तवज्जो देने की जरूरत है। हर बेहतरीन आवाज वाले को हम बहुत अच्छा समझ लेते हैं, ये आवाज अल्लाह की तरफ से है। किसी को मोटी, किसी को पतली, किसी को गरजदार, किसी को सुनीली, हम क्यों इसकी तरफ फिदा होते हैं? किताब व सुन्नत की बात करने वाला उसका अंदाज कैसा भी हो, वो अल्लाह की बात कर रहा है, वो कुरान की बात कर रहा है, वो हदीस की बात कर रहा है। आवाज पर किसी के फिदा मत हो मेरे भाइयों। तो इस तरीके से कारी को, आलिम को बुलाया जाएगा, नेमत याद दिलाएगा, अल्लाह ताला उसको भी जहन्नम में डाल देगा, तेरी नियत खालिस नहीं थी। तीसरा शख्स अल्लाह ताला बुलाएगा, सखी, मालदार,
अल्लाह ताला अपनी नेमत याद दिलाएगा, कहेगा हाँ अल्लाह तेरी नेमत मुझे याद आई। अल्लाह ताला कहेगा तूने क्या किया? अरे अल्लाह तेरे बंदों को मैंने तकसीम किया, यहाँ बांटा वहाँ बांटा, मस्जिद बनाए मदरसे बनाए, पूरा माल तेरे रास्ते में लुटा दिया। अल्लाह ताला कहेगा काम तो अच्छा किया लेकिन नीयत सही नहीं थी। चुनांचे उसको भी मुंह के बल घसीटते हुए जहन्नम में डाल दिया जाएगा। आलिम और कारी जहन्नम में जा रहा है, शहीद जहन्नम में जा रहा है, सखी और फैयाज जहन्नम में जा रहा है। क्यों? रियाकारी की वजह से। और हदीस के अल्फाज है इन्हीं तीनों से जहन्नम को गरवाया जाएगा, इन्हीं तीनों से जहन्नम को भड़काया जाएगा। मेरे भाइयों नियतों को खालिस करो, नियतों को खालिस। ये बहुत बड़ा फितना है। इस सिलसिले की आखिरी हदीस, अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फरमाया महशर के मैदान में अवलीन और आखरीन का इज्तिमा होगा। अल्लाह तबारक व तआला तमाम लोगों के सामने अल्लाह ताला फरमाया यौमा युक्शफु अन साकिन व युदउना इलस सुजूद फला यस्ततीउन। अल्लाह तबारक व तआला महशर के मैदान में अपनी पिंडली को खोलेगा, अल्लाह ताला अपनी पिंडली को खोलेगा और लोगों को बुलाया जाएगा कि चलो अल्लाह को सजदा करो। फला यस्ततीउन, लोग सजदा नहीं कर सकेंगे। सही बुखारी की हदीस है। इस आयत की तफसीर में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कयामत के दिन जब अल्लाह ताला अपनी पिंडली को खोलेगा, अपनी पिंडली को जाहिर करेगा, तो सारे के सारे मोमिन सजदे में गिर जाएंगे। वो बड़ा बेहतरीन मंजर होगा। वो अल्लाह की पिंडली खुलते ही सारे मोमिन सजदे में गिर जाएंगे। कौन नहीं सजदा कर सकेगा? वो शख्स सजदा नहीं कर सकेगा जो लोगों को दिखाने के लिए नमाज पढ़ता था। लोगों को दिखाने के लिए नमाज पढ़ता था, वो सजदा नहीं कर सकेगा। और मुनाफिक वो सजदा नहीं कर सकेगा। जब सारे मोमिन सजदे में गिर जाएंगे, इनकी पीठ सख्त हो जाएगी। जिस तरीके से लकड़ी को टेढ़ा नहीं किया जा सकता है, ये लोग सजदे में नहीं गिर सकेंगे। मेरे भाइयों कितनी जिल्लत और रुसवाई होगी अपने आप को मुसलमान कहने वाला, अपने आप को मोमिन कहने वाला, अपने आप को नमाजी कहने वाला, जब सारे नमाजी सजदे में पड़े होंगे, यही मैदान में खड़ा रहेगा, लोगों को मालूम हो जाएगा कि ये रियाकार आदमी था, ये अल्लाह के लिए नमाज नहीं पढ़ता था। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि ऐसे लोगों को अल्लाह ताला खूब जलील करेगा और ऐसी जगह पर उनको खड़ा करेगा, इनकी रियाकारी के तस्करे होंगे। मेरे भाइयों ये रियाकारी दुनिया और आखरत में हमारे लिए तबाही और बर्बादी का सबब बन सकता है। इसलिए अपनी नियतों में इखलास पैदा करें। अल्लाह तबारक व तआला ये चाहता है कि उसके बंदे जो भी इबादत करें अल्लाह के लिए खालिस करें। हम किसी की मदद करते हैं अल्लाह के लिए करें, नमाज पढ़ते हैं अल्लाह के लिए करें, किसी का ताउन करते हैं अल्लाह के लिए। अल्लाह को ये बात पसंद है कि अल्लाह की रजा के लिए काम किया जाए। रात के अंधेरे में हो या दिल के उजाले में हो, कोई फर्क नहीं पड़ता है। शर्त यह है कि नीयत में इखलास होना चाहिए। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हम तमाम को सच्चा पक्का मोमिन बनाए। रियाकारी से अल्लाह हम सब की हिफाजत फरमाए। अल्लाह हमारे दिलों में इखलास पैदा फरमाए, हमारे आमाल को कबूल फरमाए। बदनीयती से, रियाकारी से और इस तरह सियाकारी से, दिखावे से अल्लाह हम सब की हिफाजत फरमाए। अल्लाह जब तक दुनिया में रखे इस्लाम पर कायम रखे, खात्मा हो तो ईमान बिल खैर पर हो। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। आमीन।